दोस्तों, छींक का मुख्य कारण सर्दी, जुकाम या एलर्जी होती है, लेकिन कई बार छींक अजीब सी स्थितियों में भी आ जाती है। इसके पीछे कुछ रोचक तथ्य छिपे हैं, जिन्हें जानकर आप जरूर चौंक जाओगे। इन सभी तथ्यों की पुष्टि कई शोधों में हो चुकी है। इनमें सबसे पहला अनजान सच है कि नींद में कभी भी छींक नहीं आती। अगर कोई इंसान सो रहा है और वो छींक देता है, तो समझ जाइए कि वो सोने का नाटक कर रहा है। दरअसल सोने के दौरान शरीर के साथ छींक से जुड़ी नसों को भी आराम मिलता है, जिस कारण कभी भी सोने के समय छींक नहीं आती। दूसरा, छींक प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है। कई शोधों में इस बात की पुष्टि हो चुकी है कि छींकने से शरीर के हानिकारक कीटाणु बाहर निकलते हैं, जिससे इम्यून सिस्टम मजबूत होता है और इन हानिकारक कीटाणु से हम बच जाते हैं। इसलिए हेल्दी लाइफ के लिए छींक का आना भी बहुत जरूरी है। तीसरा सच छींक और नसों के संबंध से जुड़ा है। जब नाक में कुछ फंस जाता है, तो हमारी नसें उसी वक्त दिमाग को संकेत देती हैं कि नाक में कुछ फंस गया है। उसे छींक के द्वारा तुरंत बाहर निकालो, और इस संकेत के तुरंत बाद छींक भी आ जाती है। ये छींक और नसों के बीच के संबंध को दर्शाता है। आईब्रो बनवाते वक्त छींक का आना। अगर आपने कभी आईब्रो बनवाई है, तो आप जानते होंगे कि जब आईब्रो के बाल निकाले जाते हैं, ज़्यादातर छींक जरूर आती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आईब्रो के ठीक नीचे श्वास नली होती है। ऐसे में आईब्रो बनाने के दौरान जब इस नस पर किसी भी प्रकार की गतिविधि होती है, तो छींक आती है। लास्ट है धूप में छींक आना। एक्चुअली तेज धूप छींक की नसों को सक्रिय कर देती है, जिससे बिना मौसम के धूप में खड़े रहने या फिर चलने में छींक आ जाती है। तो दोस्तों, ये छींक से जुड़े कुछ अनजान सच। आपको इनमें से कितने सच के बारे में पता था, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।